भाई मुझे लगा मेरे पाँव में कांटा चुभ गया। क्या हुआ? कांटा कांटा लगा। तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर कैंपिंग वीडियो भाई। और आज आप लोगों के काफ़ी कमेंट्स देखने के बाद हमारा मन किया कि भाई फिर से एक रिवर साइड कैंपिंग। और आज हम पकड़ेंगे भाई मछली, सांप पकड़ेंगे, सांप। तो भाई आज मोहित भाई है हमारे साथ, और मोहित भाई फिशिंग एक्सपर्ट। और आज मज़ा आने वाला है भाई, अपनी ग्रुप कैंपिंग होने वाली है रिवर साइड में। अभी हमारे सामने ना नदी में कुछ चील टाइप का है यार, देखना पड़ेगा क्या है, कौवा या चील। अंकुर भाई मैं भाई इसकी बात कर रहा हूँ। देखो ये ईंट कितना घिस चुका है। ये एक होगा बड़ा सा ईंट, लेकिन नदी में पानी में ये घुल के कितना छोटा हो गया है। भाई नदी का पानी देखो कितना कम हो चुका है भाई, बहुत शांत ऊपर साइड। अभी हम यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे पानी शांत हो गया है और मछलियाँ भी नहीं दिख रही है भाई। मैं क्या कह रहा हूँ अंकुर भाई, मैं कह रहा हूँ ना ऊपर साइड लगाते हैं टेंट, क्योंकि यहाँ पे नदी के किनारे कोई सरफेस सही नहीं, ऊपर उबड़ खाबड़ है और नीचे ऊपर है। तो भाई अभी क्या करते हैं ना, यहाँ पे उबड़ खाबड़ है जगह है, तो हम लोग थोड़ा सा ऊपर एक सरफेस प्लेन है वहाँ पे लगाते हैं, और वहाँ से फिर हम लोग नदी में आराम से नीचे उतर जाएंगे। क्योंकि सुबह क्या है, फॉग भी बहुत ज़्यादा होगा और रात को भी दिक्कत हो सकती है, तो इसलिए हम टेंट अभी नदी से थोड़ा सा ऊपर लगाएंगे, ताकि जो ठंडी हवा है वो हमें ना लगे और जिससे हमारी तबीयत ख़राब हो। तो भाई अब आ गई अपनी लोकेशन। ओ भाई चिड़ियाओं का झुंड कितना जा रहा है। आज यहीं पे अपनी कैंपिंग होगी भाई, बढ़िया। तो अभी हमें यहाँ से लकड़ियाँ लानी भी रहेंगी, और तो क्या है, मेन है लकड़ियाँ कैंप फायर के लिए। और नदी में भाई इतनी लकड़ियाँ बह के आई होंगी और पानी भी कम हो गया, तो इसका मतलब है हमें लकड़ियाँ इजीली मिल जाएंगी। क्या कहते हो मोहित भाई? हाँ, और आजकल कब से आए भी नहीं है। हाँ, कब से हम लोग इस तरफ आए भी नहीं है भाई। अभी इसमें क्या है ना, घास बड़ी है। चलो भाई, एक लाओ भाई, नेट ले आओ यार, एक और रुकाओ। मैट हो गया भाई फाइनल अपना सेट। अब सामान रखते हैं। तो भाई अंदर का सेटअप तो हो गया है, अब बाहर ये टेबल लगा देते हैं। बाकी आज बैठने के लिए स्टूल भी नहीं लाए भाई हम, सामान बहुत हो जाता है ना, इसलिए। तो भाई सेटअप अपना यहाँ पे बढ़िया हो चुका है, लेकिन अभी तक ना हमने कैंप फायर की है, ना हम फिशिंग करने गए, और ये सही टाइम है जाल लगाने का। तो मोहित भाई क्या करें, लगाएं अंकुर भाई? हाँ, साथ में लकड़ी भी ढूंढ के लाएंगे। तो एक काम करते ना भाइयों, जाते हैं, लकड़ियाँ भी ढूंढ के लाएंगे और जाल भी लगाते हैं, कैसा? चले फिर? चलो भाई। जाल का है, जाल तो अब जा रहे हैं हम फिशिंग के लिए और लकड़ियाँ लेने के लिए। आराम से भाई, चलो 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 चलो। ऊपर अपना कैंप साइट और नीचे अभी हम आ गए हैं। यहाँ पे अंकुर भाई लकड़ियाँ मिल रही है, चलो बढ़िया। हाँ बस यही तो चाहिए लकड़ियाँ। मोहित भाई फिशिंग का भी यहीं से देखे क्या बोलते हो? ढाबा बोल दे,
भाई अब जाल लेके नदी में जाना पड़ेगा भाई ठंडे में। और पानी का आप समझ सकते हो यहाँ पे -60 डिग्री सेल्सियस जा रहा है भाई टेम्परेचर। और नदी के साइड तो कितना ही बताऊँ। सुबह देखना भाई जो पानी है ना वो जम जा रहा है, बर्फ़ हो जा रहा है। और अब ऐसे में उतरना तो पड़ेगा एक बंदे को पानी में, तो देखते हैं कौन उतरता है। तो भाई मुझे जाना रहेगा अभी नदी में, और पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है भाई। तो सबसे पहले देखो इसमें हमारी बोतल वगैरह सब कुछ होते हैं। कांटे इस पे भी, हाँ इस पे भी कांटा है, लेकिन ये लगा नहीं सकते अभी। अभी हम क्या करेंगे, क्योंकि पानी साफ है, हमारे पास जो जाल है इस जाल को लगाएंगे भाई। तो भाई जाल अपना ओपन हो गया है। अब मैं जा रहा हूँ भाई ठंडे पानी में नदी में। तुम लोग मजे ले लो भाई। हेडलाइन लेते हैं, उससे एक हाथ फ्री रहते हैं। चलो स्टार्ट। ओह ओ भाई इतना ठंडा पानी, ऐसा लग रहा है किसी ने सुई चुपा दी। चलो चलो। सुन हो रहे ये कहाँ फंस रही है? मैं पार जा रहा हूँ। हाँ बाहर चले जाओगे? खींचो और हाँ। भाई एक मछली तो यहाँ पे फंस चुकी है, ये वाली, अगर आपको दिख रही होगी तो। ये देखो, ये सामने ये वाली एक मछली फंस चुकी है। हाँ दो। कितनी आई? पता नहीं, आई तो है। आप तो चप्पल भी खोल के गए हो। मैंने तो चप्पल ही नहीं पहने भाई, मेरे पाँव हो गए हैं सुन्न, सच बता रहा हूँ। तो आई कुछ आई? ये देखो दो मछलियाँ दो आई आ हैं। रखी है यार ये। कुछ नहीं दे सकते भाई, मैं बता नहीं सकता। मछलियाँ देखो भाई पहले। ये है, ये कहाँ है? ये है नहीं। ये है दोनों फिशेस भाई। ये है एक, ये है भाई दूसरी सेम साइज की छोटी पीस। तो भाई इन दोनों फिश को वॉश करते हैं और ले जाते हैं कैंपिंग में भाई। आज जितना मिला वो शायद हमारे लिए किस्मत है कि खाली नहीं गया अपना जाल, क्योंकि वो जाल खाली जाता ही नहीं है, एक उंगली वाला जाल। और बाकी अपनी फिशिंग हुई सक्सेस, क्योंकि इतना ठंडे में भाई ये दो फिश हमने 10 मिनट में पकड़ी है। अगर हम यहाँ पे ज़्यादा देर तक सर्वाइव कर सकते थे ना तो हम और ज़्यादा पकड़ सकते थे, लेकिन किस्मत है 10 मिनट। ठंड बहुत ज़्यादा है भाई, तबीयत भी ख़राब होने का डर है। तो आप इनको वॉश करके टेंट पे ले जाते हैं। चलो लो भाई। ओहो तो बहुत लग गया मुझे भाई। लो भाई लाइटर। तो भाई अपने कैंप साइट में आ चुके हैं, हमें सिर्फ 2 फिश मिली। यहाँ पे भाई लोग अब बढ़िया कैंप फायर करेंगे। और मैं क्या करूँगा, मैं भाई लोगों के लिए और अपने लिए बनाता हूँ बढ़िया कॉफ़ी। कॉफी ये ठंडा हो गया। ठंडा हो गया नहीं, ठंडा है आपका ठंडा भाई। मेरे तो पाँव काम नहीं कर रहे हैं मोहित भाई। मेरे भी नहीं कर रहे। मेरे भी नहीं कर रहे। मोहित भाई के लिए अभी करते हैं हम जुगाड़ ठंड से बचने का। ले बेटा गर्मी, ले बेटा जलाएगा किसी नहीं, ये तो जला गजब वाला है। जला वाह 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 वाह। कम कम लगाना रे, यहाँ को आ गई ये
बहन बचाना भी उसको। ये फिर क्या पूरे डाल देते वो तो ओ जन डाल भाई तू यहाँ आयल है बचोने लीजिए धरिया के पता ना भगड़ी को। ओ हो अरे यही तो चाहिए, यही तो चाहिए भाई। मजा आ गया भाई। दोनों भाई आग लगाने में एक्सपर्ट है। लगाते रहे यार, कभी फायदा नहीं तो कोई फायदा। लो भाई मुआयना करते रहना। रिवर साइड जैसी जगह है और लेपर्ड तो आते ही है भाई। वही भाई अब तो आग लगा दी। अब तो कोई टेंशन नहीं है। मजा आ गया। तो उनको मेरे पैर सुन रहे पैर। ये आ गया भाई अपना मिल्क। अब बढ़िया इसको बॉईल होने देते हैं। बाकी यार अंकुर भाई ठंडों में ना हमारे पास अगर नेट फेंकने वाला जाल होता ना, हमने वो आपको पता है हम जब गए थे हमने वो मोहित भाई को दे दिया था, तब से हमारे पास जाल नहीं है भाई। बाकी अब इसमें भाई चीनी मिला लेते हैं। ये आ गई भाई नमकीन। क्या कह रहे हो भाई बोलो ना। हाँ अगर हम आग के पास बैठे हाँ तो पाला भी महसूस नहीं होता बल ऊपर से पड़ने वाला। क्या तो भाई अब इसमें डालते हैं कॉफ़ी। अरे वाह भाई, अब कॉफ़ी में भी उबाल आने वाला है तो ढक्कन निकाल देते हैं क्योंकि हमारी हमेशा कॉफ़ी गिर जाती है। क्यों अंकुर भाई? उबाल आके फ़िश है, इसको हम लोग जो हमारी कैंप फायर है उसमें भुनेंगे भाई, क्योंकि आपको पता है ज़्यादा मछली है नहीं तो बनाएंगे भी नहीं। तो इसको हम भुनेंगे और आराम से बैठ के ओह हो आज मैंने देखो थोड़ा सा हल्की कॉफ़ी रखी है। दूध का कलर और कॉफ़ी का कलर देखो, वाह भाई वाह। भाई ठंडे में ना गर्म कॉफ़ी मिल जाए मज़ा ही अलग है। चाय कुछ भी चीज साथ में हम लोग भाई उसमें नमकीन वगैरह भी खा रहे हैं। ठंड बहुत है यार। अभी जो हम मेन बड़ा वाला जो तना लाया है ना उसको काटा ही नहीं हमने। अब उसको काटते हैं और फिर अपनी कैंप फायर करेंगे भाई आराम से। भाई तीनों भाइयों ने अपना अपना काम बांट लिया है। अंकुर भाई लकड़ी फाड़ेंगे और मोहित भाई हम लोग आज बना रहे हैं भाई पनीर पराठा। लो कि मैं क्या करूँगा भाई, जो ये फिश है ना इनको हम यहाँ पे ड्राई करेंगे पूरा आग में। तो भाई ये है फिश, इनको यहाँ पे अच्छे से लगा देते हैं। अब क्या है ये आंच में पकते रहेंगी। प्याज चॉप कर लेते हैं पराठे के लिए, बहुत बारीक चाहिए होगा भाई। फिश भी अपनी बढ़िया ड्राई हो रही है यहाँ पे। मोहित भाई ज़्यादा गीला मत करना, वैसे बनाना जैसे बनाते हो बढ़िया। अब भाई इसको कर देते हैं चॉप। अंकुर भाई हाँ जल्दी करो यार, यहाँ लकड़ियाँ बुझ जाएंगी फिर। बढ़िया चॉप हो रहा भाई। बाकी आप क्या करते हैं, ये अपना प्याज कट चुका है, साथ में ये आ गया भाई पनीर। हाथों से मैश कर लो भाई इसको बढ़िया, इसी से ही पराठे बनेंगे अपने।
इसमें पानी डालना थोड़ा। ये पनीर और अपना यहाँ पे बढ़िया करके प्याज भी कट चुका है, इनको करते हैं मिक्स। इसमें लाल मिर्च मिलाते हैं भाई। तो भाई ये आ गया इसमें लाल मिर्च। भाई मिक्स मसाला, इसमें सारे मसाले हैं भाई। और भाई अब इसमें डालते हैं नमक, ते मिक्स। तो भाई फ़िश को भी बार बार इधर उधर पलटना पड़ रहा है, जिससे क्या है ये आंच से पके भाई, आग से नहीं। अंकुर भाई इसकी आंच कम करो। डो के अंदर मसाला भरते हैं। मसाला भी हल्का फुल्का नहीं भाई, बढ़िया भरना है, बढ़िया है, बढ़िया भरना है ना अंकुर भाई, फिर मज़ा आना चाहिए। ये देखो भाई, लो भाई अब बटर भी बारी है इसको शेप देने की पराठे को। ये पराठा कम पिज़्ज़ा ज़्यादा लग रहा है ना। यही बनाया लेकिन मोटा मोटा। अरे ऐसे ही बनाते हैं यार अंकुर भाई हम। ये मेरा होगा पिज़्ज़ा जैसा लगे होते, इसको मैं खाऊंगा। रुको रुको, ओए होए होए होए। तो भाई पराठे हम लोगों ने बढ़िया यहाँ पे बना दिए हैं, 2-2 पराठे सबके लिए। और इतने बढ़िया 6 पराठे यहाँ पे बन चुके हैं। अब क्या है, हमको एग भुर्जी बनानी है, तो एग भुर्जी बनाते हैं बढ़िया। ये लो, अब क्या है, अब इसमें एग भुर्जी बनाते हैं भाई। हाथ कम करना है इसके अंकुर भाई। इसमें डालते हैं भाई नमक। थोड़ा सा डालेंगे नींबू। सबसे पहले ये वाली फ़िश ट्राई करेंगे भाई, इसमें भी नींबू डाल देते हैं। ये आ गया भाई इसमें नींबू। सबसे पहले फ़िश ट्राई करते हैं। मैं तो परोठा ट्राई करूंगा भाई पहले। मोहित भाई क्या ही मज़ा आ रहा ना। परोठा कैसा हो रहा? ज़बरदस्त। नींबू डाल के फिश क्या ही हो रही भाई। पराठा देखते हैं अब। मज़ा आ गया। अल्टीमेट भाई, मज़ा आ गया। अपनी हिमालयन ट्राउट ना भाई, मज़े ही है भाई इसके। तो भाई लकड़ियाँ भी सारी जल चुकी है और खाना वाना भी हमको खाए कम से कम पौना घंटा हो गया है। अब सोने की बारी है भाई, है अंकुर भाई। बाहर यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है और फॉग भी आने लग गया है भाई। तो अब लकड़ियाँ भी ख़त्म हो गई है। अभी तक भाई हम लोग यहाँ पे बातें कर रहे थे, अब टाइम आ गया सोने का। तो भाई अंदर सेट करते हैं अपना बिस्तरा और घुसते अपने स्लीपिंग बैग में। क्यों? चलो। हमने यहाँ को सर करना तो हमारा पाँव नहीं चुकाएगा। इसको
अरे यार जो करते हो भाई, अब बारी है भाई सोने की। अपने अपने स्लीपिंग बैग में घुस चुके हैं। गुड नाइट। गुड नाइट भाई सभी को। आप लोगों से मिलते हैं कल सुबह कोहरे के साथ, कोहरे के बाद भी। भाई अब भी लेपर्ड साउंड आई थी। लेपर्ड के रोरिंग की आवाज आप सुन सकते हो। अरे भाई तो गुड मॉर्निंग एवरीवन। और अभी सुबह के यहाँ पे 8:30 बज चुके हैं और दोनों भाई भी उठ चुके हैं यहाँ पे। तो अब यहाँ से अगर मैं आपको बाहर का मौसम दिखाऊं तो देखो कैसा हो गया है। और यहीं पे अपनी कैंप फायर की थी। बाकी बाहर का मौसम बहुत ही बढ़िया सुहाना हो रखा है भाई। अब रात को भाई यहाँ पे इतने ज़्यादा ठंड थी ना, देखो अभी भी यहाँ पे आप पानी देख सकते हो पूरा। ये पानी की बूंदें ये अभी पिघल रही है। यहाँ पे जो पाला पड़ा था ना वो बर्फ़ बन के अभी पिघल रहा है। और सोचो इतने माइनस टेम्परेचर पे उस साइड पड़ा है ना पाला, जिस साइड धूप नहीं आई है, लेकिन इस साइड धूप पड़ने लग गई है। अब क्या करते हैं, उठते हैं कॉफ़ी बनाते हैं, सामान समेटते हैं और जाते हैं। तो भाई अंदर कर रहे हैं पैकिंग, स्लीपिंग बैग वगैरह पैक करने रहेंगे। हो सच में यार हालत बहुत ख़राब है। बाकी ये कल पॉपकॉर्न लाए थे ना अपने साथ, इसको भी निकाल लेते हैं। धूप आ गई आज बढ़िया। हाँ ठंडा होता है क्या? अंकल भाई कॉफ़ी आ गई, ये आ गई बढ़िया। क्या आ गई? पॉपकॉर्न। मोहित भाई लो पैकिंग बाद में करना। मॉर्निंग कॉफ़ी अपनी आ चुकी है भाई। गर्म कॉफी से करते हैं। हाथ गर्म कॉफी से करते हैं। कल रात से अभी ज़्यादा सही हो रही है कॉफ़ी। जिसको भी अभी कैंपिंग करनी है हमारे साथ, तो भाई वो इंस्टाग्राम ज्वाइन करो। इंस्टाग्राम पे मैं बुधवार को सुबह अपडेट दूंगा एक, और जो मेरा वहाँ पे ट्रिप सेंस अपडेट है ना, उसको ज्वाइन कर लेना भाई। आपको कमेंट में ही दिख जाएगा, आपको मैसेज में दिख जाएगा। तो भाई लोग करने लग गए हैं पैकिंग, और ये हो गई है शुरू अपनी पैकिंग। देखो सनराइज़ हो गया है भाई, और नदी कितनी प्यारी लग रही है, और यहीं पे हमारी पैकिंग चल रही है। यहाँ पे पैकिंग अपनी कंप्लीट हो चुकी है, और अब टाइम आ गया है घर को जाने का। और भाई जिसको हमारे साथ कैंपिंग करनी है भाई, वो ज्वाइन कर सकता है हमारा इंस्टाग्राम, और डीएम कर देना भाई। वहाँ पे ट्रिप्स एंड अपडेट में आपको अपडेट मिल जाएगा कल। और बाकी आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना। इसके बाद
जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो आने वाली है ट्री हाउस की भाई। और देखते हैं कैसा ट्री हाउस बनाते हैं हम। और फिर मिलते हैं गाइस, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय।